खुलते हैं। अब यहां पर ए वी ओपन हुआ, क्या कोई आवाज प्रोड्यूस हुआ? नहीं। यहां पर लिख एमसीक्यूज में ए वी हुआ, जब प्रोड्यूस हुआ तो नो साउंड प्रोड्यूस। कौन सा साउंड होगा? देख हम लोग जो बाहर साउंड का, ये साउंड नहीं है। हार्ट साउंड्स को हम कहते हैं लव एंड डब। हार्ट की जो आवाज है उसको हम क्या कहते हैं? लव एंड डब। तो हमने कौन कहा? नो साउंड की जगह अगर हम ये मेंशन कर ले, नो लव एंड नो डब, ये कोई आवाज प्रोड्यूस नहीं हुआ। कब? जब ए वी वाल ओपन।